गाड़ी पर जय भीम जय संविधान लिखने की वजह से एक दलित टीचर को नौकरी से निकाल दिया गया। यही नहीं, स्कूल के प्रिंसिपल व अन्य शिक्षकों ने दलित टीचर व उनके परिवार की जाति पर कमेंट करते हुए उन्हें अपमानित भी किया। गाड़ी पर अशोक चक्र व अम्बेडकर की तस्वीर लगाने पर भी आपत्ति जताई। ये मामला महाराष्ट्र के पालघर स्थित विराज इंटरनेशनल स्कूल कुरगांव का है। 11 फरवरी को दर्ज हुई मामले की एफआईआर रिपोर्ट के मुताबिक 23 जनवरी को स्कूल के प्रिंसिपल सुखजीत सिंह और 2 सहयोगी टीचर दक्षत पाटिल और विवेक चौहान ने दलित शिक्षक को मीटिंग में बुलाया और नौकरी से निकाल दिया। कहा कि तुम अपनी गाड़ी पर ये क्या जय भीम जय संविधान और चमारों की फोटो लगाकर घूमते हो। ये इंटरनेशनल स्कूल है, चमार भेड़ों की स्कूल नहीं। तुम नीच हो, नीची जाति के हो, तुम इस स्कूल के लायक नहीं हो।